गोंडा उत्तर प्रदेश। बेमौसम बारिश ने बढ़ाई किसानों की मुसीबत। बार बार बारिश और तेज रफ्तार हवाओं से किसानों को बड़ा नुकसान हुआ है। बेलसर ब्लॉक के माधोपुर के किसान भवानी फेर मिश्र ने बताया कि बेमौसम बारिश और तेज हवाओं के कारण गेहूं की लगी 30 बीघा फसल जमींदोज हो गई। उन्होंने कहा कि किसानों की सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया है। वहीं परसपुर ब्लॉक के खरगूपुर के रहने वाले किसान भोले तिवारी ने बताया कि गेहूं की फसल बारिश के कारण पूरी तरह से चौपट हो गई। गेहूं साल भर का राशन होता है। इसी तरह दामोदरपुरवा के प्रहलाद मिश्रा ने बताया कि उनकी गेहूं और सरसों की फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। वहीं दामोदरपुरवा के ही रामतीरथ गौतम ने बताया कि उनकी 3 बीघा गेहूं की फसल पूरी तरह से नष्ट हो गई है। गेहूं की अच्छी फसल की उम्मीद थी, लेकिन उनकी उम्मीदों को बड़ा झटका लगा है। क्या नाम है आपका? सियाराम तिवारी। फसल बारिश से फसल को कितना नुकसान? सारी नुकसान हुआ, सब फसल ही नहीं बची। गेहूँ गिर गया, सरसों गिर गई, सब गिर के फलेज हो गए, पानी भरा है खेत में। हाँ, नुकसान सारी। इस बारिश से मतलब नुकसान हुआ, क्या उसका कोई मुआवजा के लिए पहले मिला था? जैसे कभी मुआवजा कहाँ मिला? अभी मुआवजा का कोई नाम ही निशान नहीं आया। अभी कितना दिन पहले बारिश हुई थी तब गिरा था, जो बचा इस बारिश में गिर गया। कोई आया था देखने के लिए खेत को? अभी तो कोई नहीं आया, कौन आएगा देखने। प्रधानमंत्री फसल बीमा के बारे में जानते हैं आप? सुना तो है लेकिन करवाया नहीं हूँ। क्या नाम है आपका? राम स्वरूप। बारिश से आपके किन किन फसलों को नुकसान हुआ है? अरे जो बोए रहे भैया तो सब नुकसान होगा, सब गिरेगा, पानी भरा है, फैल जाए सब। मतलब सबसे ज़्यादा किस फसल को नुकसान हुआ? गेहूँ का, और उसके अलावा सरसों। मटर और चना भी बुआई हुई थी? हाँ हुई थी। अच्छा। हाँ प्रधानमंत्री फसल बीमा के बारे में आप जानते हैं? जब सुने ना है भैया, लेकिन मिला कुछ नहीं ना, क्यों हमारे लगता था आवे ना, हम जान पावा लेखपाल आए थे जब? ना ना, कोनो सवाल ही नहीं। गोंडा उत्तर प्रदेश से आशा समाचार के लिए सच्चिदानंद शुक्ला की रिपोर्ट।